الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وقال تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال عليه الصلاة والسلام من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال عليه الصلاة والسلام آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللہ جل شانہ نے ہم پر بڑا کرم فرمایا کہ ہمیں رمضان کا مہینہ عطا فرما دیا اور رمضان کا مہینہ ایک ایسا مہینہ ہے کہ اس میں اللہ جل شانہ کی بے شمار رحمتیں بے شمار برکتیں اور بے شمار یہ کہہ لیں کہ پل پل انسان پر جو اس کی طرف سے انوارات نازل ہوتے ہیں وہ انسان اگر دیکھ لے تو رمضان کی وہ قدر کرے کہ ایسے سمجھے کہ یہ زندگی کا میرا آخری رمضان ہے آخری رات ہے آخری لمحات ہیں جو اللہ والے ہیں مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ وہ فرماتے ہیں کہ پورے سال میں جو رحمتیں انوارات برکات نازل ہوتے ہیں وہ ایک طرف اور رمضان میں جو رحمتیں برکتیں اور انوارات نازل ہوتے ہیں وہ ایک طرف اور رمضان کی زیادہ ہیں حتیٰ کہ دن کی الگ اور رات کے انوارات الگ میں ایک بات اس میں آپ کو ایک حدیث پہ صرف سناتا ہوں رمضان میں آپ نے تین کام کرنے ہیں ایک تو روزہ رکھنا ہے کوشش کرنی ہے کہ روزے سارے ہوں الا ہے کہ کسی کا کوئی شرعی عذر ہو دوسری چیز تراوی کا اہتمام ہے پورے مہینے تراوی ادا کرنی ہے تیسری چیز گناہوں سے بچنا ہے اور چوتھی چیز اس کے اندر افطار کے وقت اور سحری کے وقت بالخصوص دو وقت ہو گئے اور تیسرا یہ جو ابھی وقت چل رہا ہے یعنی نماز عشاء یعنی رات سے کا جو سارا وقت ہے اس وقت دعائیں قبول ہوتی ہیں اللہ جل شانہ کی طرف سے ایک منادی آواز لگاتا ہے ندا دینے والا آواز لگاتا ہے اعلان کرنے والا اعلان کرتا ہے کوئی ہے جو میرے سامنے اپنے رزق کا مسئلہ لائے اور میں اس کا مسئلہ حل کر دوں تو ہم میں سے اکثر لوگ ایسے ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ بھائی روزی کے بڑھنے کا ذریعہ کوئی مجرب عمل کوئی وظیفہ بتا دیں تو کیا یہ اچھا ہو ہم اللہ سے مانگ لیں اور دوسری چیز جو فرشتہ اعلان کرتا ہے وہ یہ کہ کوئی آفت زدہ کوئی مصیبت والا ہے کہ جو کوئی مدد چاہنے والا ہے جس کی میں مدد کر دوں پوری رات اعلان ہوتا ہے اور یہ رمضان کی خاصیت ہے ورنہ عام دنوں میں آخری جو رات کا آخری تہائی حصہ ہوتا ہے اس میں یہ اعلان ہوا کرتا ہے اور رمضان میں یہ پوری رات اعلان ہوتا ہے اور اس میں اللہ جل شانہ فرما رہے ہیں کہ اعلان کروا رہے ہیں کہ کوئی ہے مصیبت زدہ آفت زدہ کسی کی کوئی پریشانی ہے کسی کی کوئی مشکل ہے تو وہ مجھ سے مانگ لے میں اس کو دور کر دوں گا دیکھیں یہاں ذرا بات سمجھیں
एक तो ये है कि मुझे कोई चीज़ चाहिए और मुझे ये पता है कि फ़लाने के पास है, तो मैं मेरे दिल में आएगा मैं फ़लाने के पास जाऊं और उससे कहूं भाई तुम्हारे पास फ़लाँ चीज़ें मुझे दे दो। इसकी मिसाल आप ऐसे ही ले लें कि एक साहब के पास मुझे पता चला कि फ़लाँ चीज़ ज़्यादा है, मैंने कहा मैं सोचता हूँ जाता हूँ उनसे मांग लेता हूँ, तो इसमें एहतमाल है पता नहीं वो देंगे कि नहीं देंगे, हो सकता है दे दें और ये भी हो सकता है कि वो ना दें। लेकिन जब एक शख्स ऐलान करे कि भाई मेरे पास फ़लाँ चीज़ इतनी बड़ी मकदार में मौजूद है, जो मुझसे मांगेगा मैं दूंगा, ऑफ़र, ये सिर्फ़ एक गुमान पर दुआ नहीं है, ये ऑफ़र है, ऐलान लग रहा है कि कोई है मुझसे मांगने वाला तो मैं उसको दे दूंगा। तो जहाँ ये ऑफ़र होगी वहाँ अगर हम मांगेंगे तो अल्लाह जल्ला शानुम हमें ज़रूर बज़रूर अता फ़रमा देंगे। आप लोग जितने लोग देख रहे हैं सुन रहे हैं, आप ज़रा बताएं कि कौन ऐसा शख्स है जो आज परेशान नहीं है। किसी का घर का कोई मसला है, किसी के कोई फैमिली का कोई मसला है, किसी के कारोबार का कोई मसला है, किसी के किसी रिश्तेदार का कोई मसला है, कोई बीमार है, किसी को कोई मुसीबत आई हुई है, किसी की रिस्क की तंगी का मसला है, गर्ज़ ये कि कोई भी मसला, वो मसला हमारे लिए मसला है, अल्लाह के लिए नहीं है। उस रब के यहाँ तो कुन फयकून है, हो जा हो जाएगा, जैसे कहा हो जा बस हो जाता है। अल्लाह रजल्ला शानु ने फरमाया वइन मिन शैइन इल्ला इंदना खज़ाइनुहु, हर चीज़ के ख़जाने हमारे पास मौजूद हैं, वमा नुनज़िलुहु इल्ला बिक़दरिन मालूम, और हम उसमें से कितना उतारते हैं, थोड़ा सा उतारते हैं, जितना एक मकदार मालूम जितनी ज़रूरत होती है बस उतना उतारते हैं, उससे ज़्यादा नहीं उतारते। तो अल्लाह जल्ला शानियों की भी एक हिसाब से चीज़ उतारते हैं, अगर बग़ैर हिसाब के वैसे ही उतार दें तो शायद हमारा दुनिया में रहना मुश्किल हो जाए। इसकी बड़े मिसाल देते हैं, तरबूज हैं, तरबूज हर साल आता है, एक मुनासिब मकदार में आता है। अगर ये कि आदम अलैहिस्सलाम से लेकर दुनिया के आखिरी इंसान तक जितने तरबूज आने थे सारे आज उतार दें तो शायद इंसान के चलने की जगह नहीं बचे, तरबूज ही तरबूज हों। तो अल्लाह ने इसकी मिसाल देके फरमाई वइन मिन शैइन इल्ला इंदना खज़ाइनुहु वमा नुनज़िलुहु इल्ला बिक़दरिन मालूम। तो बहरहाल हर एक किसी न किसी मसले में ज़रूर परेशान होता है, वो ऐसे वक्त में अल्लाह से मांग ले, और किसी की कोई हाजत है तो वो अल्लाह से मांग ले। तो इंशाल्लाह ये जो वक्त है तहज्जुद का वक्त है, इसी तरीके से यानी सहरी का वक्त है, इफ्तारी का वक्त है, और ये रात का जो वक्त है इसमें अल्लाह से मांगने का एहतमाम करें, और अपनी नमाज, फ़र्ज़ नमाज़ें, रोज़ा और तरावी का खुसूसी एहतमाम करें। और इसके साथ साथ मैं एक चीज़ और आपको बता दूं जिसका आपने रमज़ान में खुसूसी एहतमाम करना है। अगर आपने रमज़ान में इसका खुसूसी एहतमाम कर लिया तो पूरे साल एहतमाम करना आसान हो जाएगा। जितने जहाँ तक भी मेरी बात आप तक पहुँच रही है, जितने लोगों तक भी मेरी बात जा रही है, मैं सिर्फ एक बात कहूँगा, मिसवाक का इस्तेमाल करें। अब जहाँ आप टूथ ब्रश रखते हैं ना वहाँ मिसवाक रख लें, सुबह उठ के मिसवाक कर लें, हर नमाज के लिए वुज़ू करते हैं मिसवाक एक दो दफ़ा, आप अच्छी तरह उसको कर लें, तरीक़ा सीख लें, सुन्नत है। और कितने ही फ़ायदे इसके जो है वो किताबों में फ़ुकाहा ने लिखे हैं, जो अहादीस से भी साबित हैं, मुहद्दिसीन ने लिखे हैं, और इसके मौक़े कितने हैं, सोकर उठकर, नमाज से पहले, वुज़ू में, रात को सोते हुए, ये मिसवाक के मौक़े हैं। और इस मिसवाक के फ़ायदे क्या हैं और मिसवाक को हल्का लेने का आदाब क्या है, ये भी बड़ा सख्त है, अल्लाह ताला हिफाजत फरमाए। आज हमने मिसवाक की कदर नहीं जानी, हम ये कोशिश करें कि हम मिसवाक को अपने साथ नत्थी इस तरह कर लें कि हम मिसवाक हमारी कोई जो है ना कोई दिन ऐसा ना गुजरे कि हम मिसवाक ना करें। फ़ायदे कितने हैं ये अहादीस से साबित हैं, इसमें से अक्सर अहादीस से साबित है। नंबर एक, मिसवाक करने वालों के बालों की सफ़ेदी जल्दी नहीं आती। नंबर दो, मिसवाक करना दांतों की सफाई का सबब। नंबर तीन, ये हदीस है, अस्सिवाकु मिथारतुन लिल्फम व मिरज़ातुन लिर्रब, के मिसवाक ये दांतों की सफाई का ज़रिया है और रब की खुशनूदी हासिल करने का एक ज़रिया है, लिहाजा मिसवाक का एहतमाम। आँखों की बीनाई को तेज़ करता है और मौत के अलावा तमाम बीमारियों की शिफा है। उल्सरात पर गुजरने के दिन ये मिसवाक मदद करेगी।
उस पर मुआविन है, और इसी तरीके से मलाइका की खुशी का ज़रिया है, मसूड़ों को मजबूत करती है और खाने को हज़म करती है, बलगम को दूर करती है, ज़बान में फसाहत पैदा करती है। शैतान इससे नाखुश होता है, रूह बआसानी निकलती है। और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं, और एक फ़ायदा, बड़ा फ़ायदा ये लिखा है, मुजर्रब भी है, कि मरते वक्त कलमा नसीब होता है। इसलिए एक मिसवाक रख लें, या अपना हाथ की जो बालिश, इस एक यहाँ से जो एक बालिश मिसवाक हो, और उसको हर नमाज के बाद, हर नमाज से पहले जो वज़ू है उसके अंदर आप इसका अहतमाम करें। इसमें एक वाक़ा भी लिखा है, एक शख्स ने कहा, अच्छा इतने फ़ायदे हैं मिसवाक के, उसने मिसवाक का मजाक उड़ा। उन्होंने कहा, मिसवाक है क्या चीज़? जैसे हमारे दिलों में अहमियत नहीं होती ना, ऐसे ही होता है। एक लाउबाली सा लड़का था, और उसका नाम भी किताबों में आता है। बहरहाल, तो एक दिन मिसवाक का और उसकी फ़ज़ाइल का, मिसवाक के फ़ज़ाइल का ज़िक्र चल रहा था। अबू सलामा करके उसका नाम है। उसने कहा, अच्छा इतने फ़ज़ाइल हैं, अब तो मैं ऐसा करूँगा गोया कि पखाना भी मिसवाक से साफ़ करूँगा। नाऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, ये जुमला उसने कहा, और मिसवाक को लेकर अपने जो पीछे का मकाम होता है वहाँ ले गया। कहते हैं किताबों में लिखा हुआ है कि कुछ दिन बाद उसके उस जगह से एक जानवर पैदा हुआ, जो चीख मारता तो उससे वो अबू सलामा तड़पता था, और इतनी दहलनाक चीख मारता था, और उसकी बच्ची जो थी अबू सलामा की, उसने उस जानवर को मारा, और जिसकी वजह से अबू सलामा 2 से 3 दिन बाद मर गया। अब मिसवाक को हल्का ना लें, ये सुन्नत भी है, बहुत सारे फ़वाद का ज़रिया भी है। हमें तो ये हो कि आप अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, बस इतना ही काफ़ी है। तो मिसवाक की जो है वो मिसवाक करने का अहतमाम करें, एक चीज़। और दूसरी चीज़ ये है कि बिलखसूस हमारे औरतों और मर्दों के लिए, औरतों के लिए बिलखसूस, कि ज़कात की अदायगी का अहतमाम करें। ज़कात की अदायगी हमारे यहाँ रमज़ान में होती है, वैसे तो साल में किसी भी वक्त हो सकती है। औरतें बिलखसूस, कि अल्लाह ने जिनको ज़ेवरात दिए होते हैं तो उनके ज़िम्मे हैं कि बर वक्त ज़कात अदा करें। हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक वाक़िया लिखा है, कहा एक मौलवी जी थे, और उन्होंने किसी मटके वटके में सोने के जो सिक्के थे भर के ना, अपने ज़मीन के अंदर धंसा के रखे हुए थे। अच्छे इतने लगते थे कि रोज़ाना उसको गिना करते थे, चमक धमक आती थी उसको देखा करते थे, और ज़कात नहीं देते थे। बहरहाल, एक दफ़ा कहीं दावत पे गए तो लड़कों ने भांप लिया, और देख चुके थे कि यहाँ मौलवी जी जो है वो अपने मटके के अंदर सिक्के रखते हैं। उन्होंने क्या करा, वो सारे सिक्के वहाँ से निकाले और एक बेहतरीन खाना बनाया। जब वो आ गए तो उनसे कहने लगे, हज़रत आपके के लिए दावत है, आप खाएं। उन्होंने खाना खाया तो खाना बड़ा मुरग़न और बड़ा ही जो है पुरलुत्फ खाना। कहने लगे, भाई ये कैसा खाना तुमने बनाया, किसके इकराम में बनाया, ज़रा बताओ तो सही। कहा तो लड़के बहुत शरीर थे, उन्होंने कहा कि हज़रत ये आपकी जूतियों के सदक़े ही है, जूतियों के तो फैल है। बहरहाल दोबारा पूछा उन्होंने, दोबारा तीसरी दफ़ा पूछा, उन्होंने कहा हज़रत ये आपकी जो है ना वो खाक, पाँव के कदम के तो फैल है। एक लड़के की हंसी निकल गई, उनको ज़रा शुबा हो गया कि ये तो कुछ गड़बड़ लग रही है। वो उसी वक्त भागे भागे घर आए, देखा तो उस जगह वो मटका नहीं था जिसमें वो सोने के सिक्के रखा करते थे, वो मटका हिला हुआ था, वहाँ उसमें पूरे चीज़ें नहीं थी। बहरहाल जब उन्होंने ये देखा तो उनको शिद्दत गम के, उनकी जो है ना वो इतना अफसोस और इतना गम हुआ माल जाने का कि जान ही निकल गई। अब क्या हुआ, हज़रत थानवी ने वाक़या लिखा है मवाइज़ अशरफिया में। अब हुआ ये कि दफनाने की बारी आई तो उलमा ने कहा ये माल तो बड़ा मनहूस है, ज़कात अदा नहीं हुई है इसकी, लिहाजा इसको भी इसके साथ ही दफना दो। तो अब क्या हुआ भाई जी, किसी ने हाथ नहीं लगाया उसको कि भाई इसकी वजह से तो मौलवी की मौत आ गई है, मौलवी जी की फलानी की, तो अब ऐसा करो, साथ दफना दिया। साथ दफना दिया, कब्र चोरों को पता चला, जो कब्र के अंदर कफन चोर होते हैं उनको पता चला। उन्होंने कहा पता नहीं मौलवी साहब का दिमाग ख़राब हो गया, उन्होंने मुर्दे के साथ उसका माल भी दफना दिया। छोड़ो मौलवी को कहने तो जो कह रहे हैं। रात को जब उन कब्र में लिटा दिया गया, इन्होंने कब्र खोली, कब्र खोली तो सारे सिक्के सीने पे रखे हुए थे। उन्होंने कहा लो बहुत ही आसान हो गया है, तो मुर्दा हटाना नीचे से निकालना नहीं पड़ रहा, बल्कि ये तो सारे यहाँ रखे हुए सामने और हम यहीं से निकाल लेंगे, तो मुश्किल ही कोई नहीं है।
कहते हैं जब कफन चोर ने हाथ अंदर डाला तो एक उंगली ज़रा सी लगी और इतनी ज़ोर से चीख मारी कि बस। क्या वजह हुई? वजह ये हुई कि वो माल तपाया हुआ था और तपाकर आलम बरज़क की आँख से तपाकर उसके सीने पर रखा हुआ था। ये कुरान पाक के अंदर है, वल्लदीन यकनिज़ून अज़्ज़हबा वल्फ़िज़्ज़ता वला युन्फ़िक़ूनहा फ़ी सबीलिल्लाह, जो सोने चांदी को जमा करके रखते हैं ख़र्च नहीं करते, फ़बशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, दर्दनाक अज़ाब की बशारत दे दो। एक तो ये बशारत और दूसरा फरमाया यौमा युहमा अलैहा जिबाहुहुम व जुनूबुहुम व ज़ुहूरुहुम हाज़ा मा कनस्तुम लिअन्फुसिकुम फ़ज़ूक़ू मा कुन्तुम तकनिज़ून, इससे इनकी पेशानियों को, इनकी बाहों को और इनकी पीठों को तपाया जाएगा। अल्लाह अपनी ज़मान में रखे। इसलिए ज़कात अदा करें पाबंदी से, रोज़े रखें, रात की इबादत करें, एक एक सजदे पे 500 नेकियां, बल्कि इससे ज़्यादा भी रिवायात में आती हैं, मिलती हैं। रिवायात में अगरचे कुछ ज़ौफ भी है बहरहाल, लेकिन कसरत से रिवायत आती हैं, इसलिए काबिल अमल है। उलेमा ने उसको लिखा है, शदीद ज़ौफ़ वाली नहीं है। इसलिए रातों को तहज्जुद का अहतमाम करें, सुबह सहरी के लिए उठते हैं तो तहज्जुद का भी अहतमाम करें, और इफ्तारी से पहले तकरीबन 10-15 मिनट पहले फारिग होकर अपने लिए, अपने घर वालों के लिए, सारी उम्मत मुस्लिमा के लिए, अपनी परेशानियों के लिए, अपने घर वालों के लिए जो जो मांगना है अल्लाह से मांगे। ये मांगने का वक्त है। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता फरमा दे। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।